अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट हाफिज़ मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं हाफिज़ बर्ड्स इंफॉर्मेशन चैनल। ये माशाल्लाह राह के चिक्स आए हुए हैं मेरे पास। ये 3 एग्स दिए थे इन्होंने, तो 2 चिक्स निकाले हैं माशाल्लाह। आपने माशाल्लाह कहना है। ये उनके माँ बाप हैं। ये देखें, ये भी बोलने वाले हैं। तो ये इनके चिक्स जो है ना, 3 अंडे दिए थे, 1 अंडा ख़राब हो गया, 2 चिक्स निकाले हैं। ये देखें माशाल्लाह, ये 7-8 दिन के हो गए हैं। ये माशाल्लाह आपने ज़रूर कहना है। ये इनकी बड़ी अच्छी प्रोग्रेस है। ये मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये देखें, ये इनके माँ बाप हैं। ये देखें जी, ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत हैं। माशाल्लाह ज़रूर कहना है आपने। और ये देखें, ये इंशाल्लाह ताला आगे भी मैं आपके साथ और भी वीडियो शेयर करूँगा। ये 7-8 दिन के हो गए हैं माशाल्लाह। ये अब ये देखें, ये इनकी अब थोड़ी थोड़ी आँखें जो है ना, थोड़ी थोड़ी आँखें खुल रही हैं माशाल्लाह। आप ये देखें, ये थोड़ी थोड़ी आँखें जो है ना, ये देखें, ये अब 2-3 दिन में इंशाल्लाह ताला इनकी आँखें खुल जाएंगी। तो ये बड़े ज़बरदस्त हेल्दी एक्टिव, ये देखें जी माशाल्लाह ज़बरदस्त।